क्या आप जानते हैं कि ध्वनि को सिर्फ सुना ही नहीं बल्कि देखा भी जा सकता है? साइमैटिक्स एक अद्भुत विज्ञान है जिसमें ध्वनि तरंगों को दृश्य रूप में प्रकट किया जाता है। जब हम किसी प्लेट या सतह पर रेत या तरल पदार्थ रखते हैं और फिर उस सतह पर अलग अलग आवृत्तियों की ध्वनि कंपन भेजते हैं, तो रेत या तरल खुद ब खुद सुंदर और जटिल आकृतियां बना लेते हैं। ये आकृतियां हर ध्वनि की अनूठी पहचान होती है, जैसे हर सुर की अपनी एक छवि होती है। वैज्ञानिकों ने पाया है कि जैसे जैसे आवृत्ति बदलती है, वैसे वैसे आकृतियां भी बदलती जाती हैं। कुछ आकृतियां फूलों जैसी, तो कुछ ज्यामितीय पैटर्न जैसी दिखती हैं। सोचिए, यही वजह है कि संगीत सुनते समय हमें कभी कभी रंग और आकृतियों का अनुभव होता है। ये पैटर्न हमें यह समझने में मदद करते हैं कि ध्वनि की ऊर्जा कितनी शक्तिशाली और व्यवस्थित हो सकती है। प्राचीन मंदिरों में भी ध्वनि के इन रहस्यों का उपयोग वास्तुकला में किया गया था, ताकि ध्वनि की तरंगें संरचना के साथ तालमेल बिठा सकें। साइमैटिक्स यह साबित करता है कि ध्वनि सिर्फ कानों के लिए नहीं, बल्कि आँखों के लिए भी एक चमत्कार है, जो हमें प्रकृति की गहराई और संगीत की जटिलता को समझने का नया नजरिया देता है।